अच्छा, सब कुछ यहीं पे है, जैसे होता है, बाकी कहीं भागने की जरूरत नहीं है। जो भी चाहिए कॉफी चाय तुरंत चलेगा। अच्छा भैया, आपको ये पता कैसे लगता है जैसे जो कॉल बेल वाला बटन होता है? कॉल बेल से हम मैनुअली होता है कॉल बेल। अच्छा अच्छा, हाँ, सर्विस के लिए कस्टमर दबा सकता है। नहीं, वो आपको ये कैसे पता लगेगा कि इन वाले कस्टमर ने प्रेस करा है? आप बटन लाइट जलता है वहाँ पे। अच्छा, आप कॉल बेल को प्रेस करोगे ना तो लाइट जल जाएगा। अच्छा अच्छा, सीट से जलता है, उसी सीट से पता चल जाएगा। अच्छा अच्छा, तो आप लोग जाके वो लाइट देखते हो? हमें यहाँ से मिलता है। अच्छा, ऐसा सिग्नल आता है? जैसे वहाँ से दबाओगे तो यहाँ से सिग्नल मिलेगा। अच्छा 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 अच्छा, ऐसे होता है। और वहाँ पे आप लाइट देख के पहचान लेते हो कि इस सीट से दबा के चलिए। मैं कॉल बेल बता रहा हूँ। अच्छा अच्छा, यहाँ पे लाइट जल गया और वहाँ पे भी अपना सायरन। अच्छा, ये सायरन आता है तो हम अलर्ट हो जाते हैं यहाँ से। अच्छा अच्छा, और वहाँ पे आपको ये लाइट दिख जाती है? हाँ, लाइट दिखने ना, कस्टमर पता है पैसेंजर ने लाइट दबाई है। अच्छा अच्छा, ऐसा होता है। ओके, चलो, थैंक यू भैया। तो हमारे पास अभी बटन होते हैं, लेकिन यूज दीज बटन आपको डिस्टर्ब नहीं करूँगी। दिस इज हाउ। एंड अगर हमें स्टॉप करना होता है तो हमारे पास एक बटन ये भी होता है, यहाँ पे स्टॉप कर सकते हैं हम। यहाँ पे ये लाइट्स हैं, ये कॉल बेल बटन है, इसे हम बैठ सकते हैं अच्छे से। हम इसको ऐसे डाउन करके आराम से अपना कुछ भी वर्क कर सकते हैं। दरवाजा दाहिनी ओर खुलेगा। दरवाजा दाहिनी ओर खुलेगा। हाँ, सुबह जिसमें आया था ना, सेम वही तो है। सेम वही है, पर यार इसमें देखो थोड़ी, हाँ, फूड वगैरह और वो सारी फैसिलिटी सफेद। भाई मैं मतलब टू बी वेरी ऑनेस्ट, TBH स्टाफ अच्छा है, सब कुछ बढ़िया, गाइड करते हैं, हर एक चीज़ के बारे में बताते हैं, लाइक फंक्शन एवरीथिंग, है ना? नहीं मतलब कितना कंफ्यूज हो रहा था, किसी ने ये नहीं बताया था कि C आगे है D पीछे है, वो चीज़ को कह रहे हो। तो स्टेशन के ऊपर होता है ना, स्टेशन पे अभी इस पे था, इसमें हमें पता लग गया, उस स्टेशन पे नहीं था सुबह। अहमदाबाद वाले पे नहीं था ना, इसमें पता नहीं लग रहा था। होता हर स्टेशन पे होता है कि भाई ये बोगी वहाँ, ऐसा हवाई जहाज में उड़ रहे हैं क्या अपन? व्यू देखो कितना अच्छा है सच में, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे इस साइड व्यू कितना अच्छा आ रहा है। ऐसा लग रहा है बारिश अभी हो जाएगी यहाँ पे। बारिश तो है ना? यहाँ पे नदी कौन सी है? ये नदी है, पानी है इसमें ना, पानी है इसमें। ये सूरत के पास में तो तापी नदी थी, ये वाली कौन सी नदी होगी? तापी होगी। पहुँचेंगे, हमारा रीचिंग टाइम है 10 बजेगा रात को। अहमदाबाद 10 बजे पहुँचेंगे हम लोग। होते हैं ना, देखते हैं ना कि क्या क्या हमें आइटम्स मिले हैं। लाइक हमें ये अमूल का दही मिला है, यस, इसमें चावल है, और इसमें जोर से बोलो, इसमें पनीर डिश है। मे भी पनीर कुछ भी हो सकता है, लाइक पनीर डिश एनीथिंग इसमें। लेकिन इसकी क्वांटिटी भी शायद से मेंशन की गई है इसमें, है ना? अच्छा, इसके बाद में इसमें दाल है। अच्छा, गिरा मत देना। नहीं अच्छे से पकड़ रखना है। और इसमें ड्राई वेज है, यस। और इसमें
इसमें डिनर किट में भी लाइक स्पून्स और वो उस तरह की चीज़ इसमें पैक्ड है, इस वाले पैक में लाइक स्पून्स और ये मैं खोल के निकालूँ। इसमें ये टिश्यू एंड ये इसमें स्पैचुला, ये रहा स्पैचुला। तो इस तरह की चीज़ मतलब काफ़ी हाइजीनिक है यार, अच्छा आई लाइक। और इसमें है चपाती होगी, मे भी चपाती लिखा होगा ना बाहर, नहीं सर लिखा शुड बी आता हैप्पी जर्नी सर, ऐसा कुछ लिखा है। चपाती है इसमें, लुक एट दिस, चपाती है, पराठे वाइप है, अच्छा वेट वाइप है, ओ सॉरी गलती से वेट वाइप्स, यस ये हैंड सैनिटाइजर भी है। इंटरेस्टिंग है मतलब। अच्छा भैया आपका नाम क्या है? मेरा नाम हरिओम है। हरिओम, ओके। ओपनिंग थाली कुछ इस तरह से दिख रही है, तो सब्जी, ये ड्राई वेज, चपाती, दही, पॉली बैग वगैरह इतना यूज़ नहीं कर रखा कहीं भी। हाँ मतलब प्लास्टिक्स का यूज़ नहीं है इतना, है ना, इको फ्रेंडली। टेस्ट करा दो, टेस्ट कैसा है? टेस्ट अच्छा है, ओके हम भी ट्राई करते हैं। ज़्यादा बढ़िया लग रहा है भाई। खाने के बाद थोड़ा जल्दी दे दिया, थोड़ी देर के बाद में कोई बात नहीं, अच्छा है ना। इधर पे रेलवे स्टेशन पे एक बोर्ड पड़ा, आपके पढ़े लिखे या फिर शिक्षित होने का कोई फ़ायदा नहीं कि जो कचरा आप डाल रहे हो वो अनपढ़ व्यक्ति अगर उठाता है तो ऐसा। शिक्षित हो तो सतर्क बनो और समझदार बनो, ऐसा। तो ये चीज़ हमारे ऊपर डिपेंड करती है कि हम उस चीज़ को किस तरीके से मेंटेन करके रखते हैं, है ना। वेल डन, योर नेचर वाज गुड। चलो